हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ नीता और आज आपके लिए फ्लैट और राउंड फेस पे योगा लेके आई हूँ और लिप्स और नोज़ के भी इसके साथ इंक्लूडेड है। तो सबसे पहले मैं लिप्स की योगा बताने जा रही हूँ। सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक तरफ से कॉर्नर को होल्ड करेंगे और दूसरी तरफ ऐसे राउंड में मसाज करेंगे। ऊपर की तरफ ही लेकर जाना है इसको, आपको डाउन करके लिप्स पे नहीं करना है। इसको 30 सेकेंड के लिए करना है। और फेस पे कोई भी योगा मसाज करने से पहले आप कोई ऑयल, मॉइस्चराइज़र जो भी आप यूज़ करते हैं उसको पूरे फेस पे अप्लाई करिएगा। फ्रेंड्स, ये आपके कंप्लीट हो गए। फिर नेक्स्ट दूसरे कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक अप साइड में करना है। इसके इस एक्सरसाइज से आपका लिप्स के जो शेप है वो बहुत अच्छे हो जाते हैं, राउंड शेप में हो जाता है और अप साइड में भी लिप्स हो जाते हैं। 30 सेकेंड के लिए करना है। ये कंप्लीट हो गया, रिलैक्स। अब नेक्स्ट करने जा रहे हैं। अब लिप्स के नीचे एकदम जो मिडिल में रखेंगे और ऊपर के साइड इसको ले जाएंगे। इससे जो कॉर्नर आपके नीचे की तरफ झुके होते हैं लिप्स के, वो अप हो जाएंगे। इसको 30 सेकेंड के लिए करना है। इससे लिप्स का शेप बहुत अच्छा आ जाता है और कॉर्नर्स भी अप हो जाते हैं। कॉर्नर्स अप हो जाते हैं इससे। नेक्स्ट है, हम आपके फेस के फ्लैट फेस के जो है फ्लैट और राउंड फेस जो होता है उसके लिए ये योगा है। चिन से आप ऊपर कान के पीछे तक ले जाएंगे। हाथों को चिन से स्टार्ट करेंगे, मसाज करते हुए हम कान तक लेके जाएंगे। इससे आपका फेस जो एकदम गोल गोल सा होता है वो शेप में आ जाएगा। इसको भी 30 सेकेंड के लिए करना है फ्रेंड्स। और सारी एक्सरसाइजेज 30 सेकेंड के लिए है और उसके स्टेप जो हैं 3 हैं। हर एक्सरसाइज को 3 बार करिएगा। नेक्स्ट जो है, लिप्स को होल्ड करिए और ऊपर की तरफ ले जाइए। ये भी आपकी शेप देने में फेस के बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। लिप्स से इसको ले जाते हुए कान के पास तक लेके जाएंगे। बहुत अच्छा एक्सरसाइज है फ्रेंड्स। लिप्स को होल्ड करिएगा और ऊपर तक स्ट्रेच करना है, देन रिलैक्स। यही यही एक्सरसाइज हमें इधर भी करना है। लिप्स को होल्ड करिए और ऊपर तक स्ट्रेच करिए, कान के पास तक स्ट्रेच करना है। ये बहुत अच्छा एक्सरसाइज है आपके फेस को शेप देने में। जिसका एकदम गोल और फ्लैट फेस होता है उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव एक्सरसाइजेज है। 30 सेकेंड के लिए करना है और हर एक्सरसाइजेस 3 बार आपको करने हैं। रिलैक्स। ये आपकी शेप देता है, ये आपकी जॉ लाइन को। अब आपके लिप्स के ऊपर से करना है। ये ऊपर के लिप्स को शेप देने के लिए है। मिडिल से ले आइएगा और कॉर्नर तक। किसी किसी के होंठ ऊपर तक बहुत जो है उठे हुए होते हैं, इससे आपके होंठ शेप में आ जाएंगे। रिलैक्स। नेक्स्ट है, आप अपने नाक के, ये नाक के लिए है आपकी, जो नाक जिसका शेप में नहीं रहता है उसके लिए, जो चौड़े होते हैं थोड़े और कम उठे हुए होते हैं उनके लिए है। ये होल्ड करके अपने गालों को आप ऊपर तक लेके जाएंगे। अपने नोज़ के नीचे से ये देखिए दबाते हुए और ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। ये नोज़ को शेप देने के लिए बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज है। फ्रेंड्स, सारे एक्सरसाइजेज आप ट्राई करके ज़रूर देखिए और जब 15 दिन तक आप लगातार करेंगे तो इसका इफ़ेक्ट भी आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। देखिए, नोज़ को ऐसे प्रेस करते हुए कॉर्नर तक लेके जाएंगे।
नोज़ के नीचे से स्टार्ट करेंगे, प्रेस करते हुए कॉर्नर तक जाएंगे। अपने चिक को होल्ड करना है और नोज़ को स्ट्रेच करना है। थर्टी सेकेंड के लिए करना है फ्रेंड्स, और 3 बार करना है। दोनों साइड आपको 3-3 बार करना है ये एक्सरसाइज। उसके बाद आपको आईब्रोज को होल्ड करना है और फिंगर से ऐसे नकल बनाकर आपको अंदर तक स्ट्रेच करना है। नाक से ले जाकर आईब्रोज के पास तक स्ट्रेच करना है। ये आपके गालों को शेप देने के लिए बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज है। जो चिक बोन उभरे होते हैं वो चिक बोन को उभारने के लिए ये बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है। 30 सेकेंड के लिए करिए। अब दूसरी तरफ उसी तरह करना है। इंडेक्स फिंगर से नकल बना के आपको आँखों के पास से आईब्रोज तक लेके जाना है। इससे आपकी रिंकल्स तो गायब होंगे ही, आपके फेस को शेप भी मिलेगा। ये सारे एक्सरसाइजेज आपके फेस को शेप देने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। 30 सेकेंड के लिए करना है और 3 स्टेप करना है। रिलैक्स। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज, अपने हाथों को ऐसे मुट्ठी बांध के और ये ऊपर तक लेके जाना है। ये भी आपके गालों को शेप देने के लिए, फेस को शेप देने के लिए बहुत अच्छा एक्सरसाइज है, बहुत इफ़ेक्टिव है। आप करके देखिए, जब तक करेंगे नहीं आपको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो आप इसको करके ज़रूर देखिए और इसका बेनिफिट उठाइए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड ज़रूर से करिए।